ये देखो दोस्तों, ये शायद इंसान लग रहा है, इंसान का बच्चा लग रहा है, पता नहीं क्या लग रहा है, क्या पका हुए खा रहे हैं। ये कोई जानवर है, ये इंसान जैसा लग रहा है, हाथ भी लंबे लंबे हैं और इसको कैसे पका हुए खा रहा है ये। क्या हो सकता है दोस्तों, बताओ इसको कमेंट में। क्या है ये, क्या ऐसा, क्या चीज़ बना रहा है? मंकी लग रहा है इसमें। क्या है दोस्तों ये, बताना जरा कमेंट में, क्या लग रहा है, क्या हो सकता है ये, कैसे खा रहा है।